ये देखो आप, ये कैसे सोई हुई है मेरी मम्मी पसारों में। ये देखो, देख के नहीं, देखो कंधे को लटका, अब सीधी हो गई। पासा सड़नता और इनको जमाने भर की ठंड लगती है मेरी मम्मी को। इसका बस चले ना, 3 4 5 कंबल पौड़े के सो जाए। ये देखो कैसे सोती है, ये देखो देख रही है। और हमारा ज्वालामुखी भाई खा रहे खाना हो रहा। और ये मम्मी है। मैं तो दिखूंगी नहीं आपको, दिखाना चाहती ये हूँ मैं। और ये मेरी मम्मी सोई हुई है, कंधे लटका के सो गई थी, थोड़ी सीधी हो गई है। ये देखो, अभी बज रहे रात के 7:45। है दुकान नहीं खोली है। तुम सामान भरा दो। बोल रही 10-20 हज़ार। हाँ, उनकी बात सुन लो आप। 10-20 हज़ार, 10-20 हज़ार थोड़ी नहीं मांगो, फिर 10-20-30 लाख रुपए मांगते हैं। बोला 10-20-30 लाख रुपए चाहिए। चलो, ये सो गई फिर से। 10-20 हज़ार तो दे देगा कोई। 40-50 तो देगा नहीं कोई। हाँ सही है। चलो, बाय बाय बाय।